क्या आपने कभी सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है? दरअसल हमारी नाक में मौजूद छोटे छोटे बाल और नसें धूल धुआं या किसी एलर्जी से परेशान हो जाते हैं। तभी नसें हमारी दिमाग को सिग्नल भेजती है कि कुछ गड़बड़ है और दिमाग तुरंत छींक का बटन दबा देता है। फिर क्या 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से एक जोरदार छींक आती है, इसीलिए हमें छींक आती है। सब्सक्राइब ठोक के जाना बहुत काम का चैनल है।